1120 का फुल नक्सी का टायर है। 90, 95, 80, 85 टका का नक्सी है, देख सकते हैं। फुल नक्सी का टायर है ये, देख सकते हैं। फुल नक्सी का 1120 का अपोलो कंपनी का टायर है ये। आपको चाहिए तो दिए गए वीडियो में नंबर पे SMS करें, कॉल करें, व्हाट्सएप नंबर करें, आपको टायर मिल जाएगा। क्या रेट है, क्या प्राइस है, क्या कीमत है, सब बता दिया जाएगा। वीडियो में दिए गए नंबर पर कॉल करें।